Good morning, dear friends. Welcome back in another interesting lecture on Cell, the Unit of Life. In today's lecture, we will discuss about another important organelle present in the cells, that is the blastids, right? As you all know, we are discussing about the machinery, that is the organelles present in the cell. Let me first of all select the highlighter so that I can highlight the important points on the screen, right? So in the previous lectures, we have discussed that every cell is covered by its outermost covering, which is the plasma membrane, if it's an animal cell. Okay? But if it's a plant cell, there is another membrane outside this plasma membrane, which is called the cell wall. Right? For example, this is the cell wall and this is the plasma membrane. And inside this plasma membrane is cytoplasm, and us cytoplasm mein are embedded different kinds of organelles. Like there is mitochondria, jiska humne structure padh liya, powerhouse of cell. Then there is nucleus, ye hume bhi padhna baki hai. Iske around ek network of membranes hota hai, jisko humne kaha tha endoplasmic reticulum, jiska humne structure padh liya. Second, jo Golgi complex, ye bhi humne complete kar liya. Okay. Besides these organelles, there is another important organelle that is called the blastids. But you will find this this organelle only in plants and some other organelles, not in animals. Animals mein ye wala organelle totally absent hota hai. ठीक है, इसी ऑर्गेनेल का हम अल्ट्रास्ट्रक्चर कंपोजिशन एंड फंक्शन हम आज इस लेक्चर में डिस्कस कर लेते हैं. ठीक है, these blastids are double membrane bound semi autonomous organelles. ये हमने semi autonomous word mitochondria में भी use किया था. ठीक है, सबसे पहले देखेंगे ये जो blastids है, they are covered by two membranes, outer membrane and the inner membrane, and they are semi autonomous. Why? Because they are having their own genetic material, own ribosomes, own RNAs, enzymes which perform most of the processes at their own level, right? ज़्यादा ये nucleus पे depend नहीं होते, बहुत सारे proteins से खुद ही synthesize कर लेते, क्योंकि इसमें सारा system होता है वहाँ पर. ठीक, इसलिए इसको हम कहते हैं semi means half, autonomous means बहुत, half of the काम ही खुद ही कर लेता है. ठीक है, and you will find this kind of blasted in all living plant cells and some photosynthetic protists. Blastids आपको मिलेंगे सिर्फ plant cells में और कुछ protists में, जो हम अभी देखेंगे कि किस किस protist में हमें ये देखने को मिलेगा. ठीक है, इन blastids के different kinds है, right? But they are having different varied in shape, size, color and function. In blastids ke different colors ho sakte hai, different sizes and shapes ho sakte hai, and functions also. ठीक, but जब एक embryonic plant cell होती है, उस वक्त जो उसमें blasted present होता है, उसको हम उस वक्त कहते हैं proplastids. Proplastids, और यही जो blasted होता है, जिससे finally all blastids develop, जिससे सारे blastids develop हो जाते हैं. So the blastids which are undifferentiated and act as precursors for all the rest of the blastids, different kinds of blastids, उन blastids को हम कहते हैं proplastids. These are present in the embryonic cells. तो इन्हीं से फिर जितने भी types of blastids है plants में, वो सारे इन्हीं proplastids से develop हो जाते हैं. Right, you can see in this diagram, यहाँ पर ये blasted present है, ये बाकी organelles cell में present है. Right, तो सबसे पहले हम before discussing the ultrastructure of the chloroplast, हम कुछ different kinds of blastids discuss करेंगे. The first kind, the blastids are mostly two kinds. First one is the leucoplasts and second is the chromoplasts. यही दो प्लास्टर्स होते हैं प्लांट्स में. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे लीकोप्लास्टर्स के बारे में. लीको मींस, लीको का मतलब होता है इट इज वाइट. वाइट मींस इट इज कलरलेस, राइट? सो दीज आर ओवल स्फेरिकल रॉड शेप्ड आर फिलामेंटस इन शेप, बट दे आर कलरलेस. दिस इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट.
If they are colorless plasters, what is the function present in plants? क्योंकि हमने आज तक पढ़ा था कि plasters का function होता है photosynthesis, क्योंकि green coloring pigment होता है उनमें. तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ they are leucoplasters are totally colorless. Then what is the function? There are other functions which are performed by plasters also. Let us see that. तो ये जो plasters होंगे leucoplasters, ये colorless plasters, you will find these in the parts of the plants which are not exposed to sunlight. जो parts exposed sunlight को नहीं होते हैं उन पार्ट्स में आपको ये वाले प्लास्टर्स लीकोप्लास्टर्स देखने को मिलेंगे. ठीक है, तो इनमें पिगमेंट सिस्टम्स नहीं होते हैं. ठीक है, लैमेली होते हैं जो मेम्ब्रेन्स अंदर इसके स्ट्रोमा में होते, जो हम अभी आगे डिस्कस करेंगे वो होते, लेकिन ग्राना भी नहीं होता है इसमें. ये सारी चीजें आपको आगे अल्ट्रास्ट्रक्चर में समझ आ जाएंगे. जब पिगमेंट सिस्टम ही नहीं है इसीलिए कलरलेस है, इसलिए फोटोसिंथेसिस भी नहीं कर सकते. ठीक, अगर फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते देन व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दीज प्लास्टर्स, व्हाट इज द फन ऑफ हैविंग दीज प्लास्टर्स इन सेल. दे हैव द फंक्शन ऑफ स्टोरेज ऑफ डिफरेंट फूड मटेरियल्स. ये इन लीकोप्लास्टर्स का जो फंक्शन है, इनका फंक्शन है दे हेल्प इन द स्टोरेज ऑफ डिफरेंट काइंड्स ऑफ फूड मटेरियल्स. राइट, तो इस डायग्राम में देख सकते हो ये प्रोप्लास्टर्ड है. ठीक है, प्रोप्लास्टर से बन गया, देखो लीकोप्लास्ट है यहाँ पर, फिर क्लोरोप्लास्ट है, एटियोप्लास्ट है, क्रोमोप्लास्ट है, एमाइलोप्लास्ट है, एलियोप्लास्ट है, प्रोटियोप्लास्ट है. सारे प्लास्टर्स किससे बन जाते हैं, मतलब प्रोप्लास्टर से ही सारे डेवलप हो जाते हैं. ठीक, तो लीकोप्लास्टर्स भी एक टाइप है प्लास्टर्स का ही, जो कलरलेस होते हैं, जिनका कम फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, जिनका कम सिर्फ होता है स्टोरेज. राइट, तो ऑन द बेसिस ऑफ द टाइप ऑफ द फूड दे स्टोर, दीज लीकोप्लास्टर्स आर ऑफ थ्री टाइप्स. फर्स्ट इज द एमाइलोप्लास्टर्स, दोज प्लास्टर्स विच स्टोर स्टार्च. जो स्टार्च प्लांट में बनेगा उसको जो स्टोर करेगा प्लास्टर, उसको हम कहेंगे एमाइलोप्लास्टर्स. यू विल फाइंड दिस इन पोटैटो ट्यूबर्स, राइस ग्रेन्स एंड व्हीट ग्रेन्स. वहां पर आपको ये वाले प्लास्टर्स देखने को मिलेंगे. राइट, सेकेंड इज द प्रोटीनोप्लास्टर्स आर प्रोटियोप्लास्टर्स, और यू कैन ऑल्सो कॉल देम इल्यूरोप्लास्टर्स, एंड दे हैव द फंक्शन ऑफ स्टोरिंग द प्रोटीन्स. जो प्रोटीन्स बनते हैं उनको जो स्टोर करते हैं उनको आप प्रोटीनोप्लास्टर्स कहते हैं. यू कैन सी दीज प्लास्टर्स इन मेज ग्रेन्स. नेक्स्ट एंड द लास्ट इज द इलियोप्लास्टर्स. इलियोप्लास्टर्स अब फैट्स रह गए, उनको जो स्टोर करेगा फैट ड्रॉपलेट्स या ऑयल ड्रॉपलेट्स को, उन प्लास्टर्स को हम कहेंगे इलियोप्लास्टर्स. यू कैन फाइंड देम इन द एंडोस्पर्म. एंडोस्पर्म इज द रिजर्व फूड मटेरियल इन द सीड्स. ठीक है, तो उस एंडोस्पर्म में ये वाले प्लास्टर्स आपको देखने को मिलेंगे. तो यहाँ पर नंबरिंग इसकी गलत हुई है, सेकंड है, थर्ड है. सो दीज लीकोप्लास्टर्स कलरलेस प्लास्टर्स आर इन थ्री टाइप्स, एमाइलोप्लास्टर्स स्टार स्टोरिंग, प्रोटियोप्लास्टर्स प्रोटीन स्टोरिंग, एलियोप्लास्टर्स फैट स्टोरिंग. राइट, नाउ द नेक्स्ट वन इज द क्रोमोप्लास्टर्स. क्रोमो मीन्स कलर्ड, दैट मीन्स ये जो प्लास्टर्स होंगे ये कलर्ड होंगे. अब इनका कलर क्या होगा? ठीक है, अगर ये कलर्ड होंगे तो ये दैट मीन्स दीज प्लास्टर्स विल बी प्रेजेंट इन द सेल्स विच आर एक्सपोज टू द सनलाइट, लाइक स्टेम, लाइक लीव्स, ठीक है, ब्रांचेस, उनमें ये वाले या फ्रूट्स होंगे उनमें ये वाले क्रोमोप्लास्टर्स प्रेजेंट होते हैं. ठीक, अब अगर क्रोमोप्लास्टर्स का कलर ग्रीन है बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल, उन क्रोमोप्लास्टर्स को आप कहेंगे क्लोरोप्लास्टर्स. राइट, दैट मीन्स क्रोमोप्लास्टर्स हैविंग ग्रीन कलर, वो ग्रीन कलर किसकी वजह से आएगा, उसमें क्लोरोफिल होगा, देन उनको हम कहेंगे क्लोरोप्लास्टर्स. दैट मीन्स क्रोमोप्लास्टर्स हैविंग ग्रीन कलर बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल, उनको हम कहेंगे क्लोरोप्लास्टर्स. क्रोमोप्लास्टर्स हैविंग पिगमेंट, अब वो क्रोमोप्लास्टर्स जिनमें क्लोरोफिल के अलावा जो जितने भी कलर होंगे, ठीक है, जैसे आपने एल्गीज में देखा होगा फ्रूट्स में डिफरेंट कलर्स होंगे, फ्लावर्स में डिफरेंट कलर्स होंगे, रूट्स ऑफ हायर प्लांट्स में डिफरेंट कलर्स होंगे. ठीक है, जैसे कि रेड कलर हो सकता है, येलो कलर हो सकता है, ऑरेंज कलर हो सकता है, उनमें जो प्लास्टर्स प्रेजेंट होंगे क्रोमोप्लास्टर्स होंगे, उनको हम क्लोरोप्लास्टर नहीं सिंपल क्रोमोप्लास्टर, रेड प्लास्टर्स या येलो कलर होंगे, ऑरेंज कलर होंगे. इट डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ द पिगमेंट प्रेजेंट इन दिस क्रोमोप्लास्टर्स. राइट, तो अगर ग्रीन पिगमेंट क्लोरोफिल है तो क्लोरोप्लास्टर्स, अगर क्लोरोफिल नहीं है तो फिर रेड कलरिंग हो सकता है, उसमें व्हाइट कलरिंग हो सकती है, ये येलो कलरिंग हो सकती है या ऑरेंज कलरिंग हो सकती है, डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ द पिगमेंट इन द क्रोमोप्लास्टर्स. जैसे आपने देखा होगा जो रेड चिली हो, ये ग्रीन चिली होता है,
सबसे पहले वो ग्रीन कलर का होता है, फिर क्या बन जाता है वो रेड। आपने टोमेटो देखा होगा, ठीक है, सबसे पहले ग्रीन वो होता है, उसके बाद वो रेड बन जाता है। क्या हो जाता है इसमें, जो ग्रीन में जो क्लोरोप्लास्ट था वो चेंज हो गया रेड क्रोमोप्लास्ट में, ठीक है, रेड कलर में, ठीक है, वो रेड क्रोमोप्लास्ट में चेंज हो गया। इसमें जो ग्रीन कलर क्लोरोप्लास्ट था वो चेंज हो गया रेड कलर क्रोमोप्लास्ट में, ठीक है, उसी की वजह से फिर रेड कलर आ जाता है इसमें, राइट। नाउ दीज क्लोरोप्लास्ट, नाउ वी विल डिस्कस द डिटेल्ड स्ट्रक्चर, अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ द क्लोरोप्लास्ट व्हिच इज इन योर टेक्स्ट बुक और इन योर सिलेबस आल्सो। ये सबसे कॉमन टाइप ऑफ प्लास्टिड होता है प्रेजेंट इन द हायर प्लांट्स, ठीक है, मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ प्लास्टिड्स एंड प्रोवाइड फूड टू ऑल ऑर्गेनिज्म थ्रू द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। क्योंकि आपको पता है जितनी भी फोटोसिंथेसिस होती है प्लांट्स में वो सारी क्लोरोप्लास्ट्स में ही होती है, सो दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर प्रोवाइडिंग द फूड टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। द साइंटिस्ट हु फर्स्ट ऑब्जर्व दीज क्लोरोप्लास्ट्स वॉज लीवनहॉक। He was the first person who observed these chloroplasts, that chloroplast-like structures are present in the cells of the plants, right? सबसे पहले देखेंगे हम किस किस ऑर्गेनिज्म में हमने देखने को मिलेगा क्लोरोप्लास्ट्स। ऑल ग्रीन प्लांट्स फॉर ग्रांटेड, आपको याद रखोगे या, ठीक है, ठीक, ऑल ग्रीन प्लांट्स मीन्स जितने भी ग्रीन प्लांट्स है उन सब में क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होगा। बिसाइड इज दैट ऑल ग्रीन प्रोटिस्ट, जितने भी ग्रीन प्रोटिस्ट है उनमें भी प्रेजेंट होगा। ग्रीन प्रोटिस्ट में आता है डाइनोफ्लैजलेटस, सेकंड आता है डायटम्स, एंड थर्ड आता है यूग्लिनॉइड्स। इन सब में क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, राइट। बैक्टीरिया में नहीं मिलेगा आपको, ब्लू ग्रीन एल्गी में नहीं मिलेगा आपको, फंजे में एब्सेंट होगा, मेनी अदर प्रोटिस्ट्स उनमें भी एब्सेंट होगा, एनिमल जितने भी उनमें तो एब्सेंट होगा ही, राइट। यहां पर आपको कंफ्यूजन होगा, ये ब्लू ग्रीन एल्गी में तो फोटोसिंथेसिस होती है तो फिर इसमें कैसे क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट नहीं है। बेटा इसमें जो ये है, ये ग्रीन एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, ठीक, इसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, बट इसके साइटोप्लाज्म में कुछ लैमेली लाइक थायलोकॉइड्स होते हैं जिनमें पिगमेंट सिस्टम लगा रहता है जिनके जरिए ये फोटोसिंथेसिस कर लेता है, अदरवाइज जो फुल फ्लेज्ड क्लोरोप्लास्ट इसमें एब्सेंट होता है, राइट। ओनली सेपरेट थैलाकॉइड्स आर प्रेजेंट इन द साइटोप्लाज्म ऑफ ब्लू ग्रीन एल्गी बिकॉज ऑफ विच इट परफॉर्म द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, राइट। नाउ द साइज एंड द शेप, इनकी इसकी साइज एंड शेप बहुत ही वेरिएड होता है, ठीक है। अगर हम हायर प्लांट्स की बात करेंगे उनमें मोस्टली या जनरली ये स्फेरिकल, ओवल, डिस्कॉइड और लैनस शेप्ड हो सकता है, लेकिन और जो ऑर्गेनिज्म जैसे एल्गीज में क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है कप शेप्ड हो सकता है, जैसे आप क्लाइमिडोमोनास में ये वाला देख सकते हो, ये स्पाइरल हो सकता है स्पायरोगैरा में, जहां पर रिबन शेप्ड भी हो सकता है इस तरह से, ठीक, ये गर्ल शेप्ड हो सकता है वॉल्थरैक्स में, जैसे आप ये शेप देख सकते हो, ठीक है, ये नेट लाइक हो सकता है ऑडियोगोनियम में, ये स्टार लाइक हो सकता है जिग्निमा में हो सकता है, ठीक है, ये ओवल भी हो सकता है जैसे प्लांट्स में होता है, ठीक। सो एज फार एज साइज इज कंसर्न, जनरली इट इज 5 to 10 माइक्रोमीटर्स इन लेंथ एंड 2 to 4 माइक्रोमीटर्स इन विड्थ, दैट मीन माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है, वी कैन नॉट ऑब्जर्व दिस विद द हेल्प ऑफ ए नेकेड आई, राइट। सेकंड वन नंबर, अब एक प्लांट में कितने क्लोरोप्लास्ट्स, प्लांट सेल में क्या किसी सेल में क्लोरोप्लास्ट्स कितने हो सकते हैं, इफ वी कंसिडर द हायर प्लांट्स दे आर हैविंग, दे कैन हैव 20 to 40 आर मोर हंड्रेड्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट्स, जरूरी 20 से 40 मिनिमम हो सकते हैं और 40 से ज्यादा भी हो सकते हैं। कुछ ऑर्गेनिज्म से जैसे एल्गी किसी में एक हो सकता है एज इन द क्लाइमिडोमोनास, ठीक है, तो एक भी हो सकते हैं मैनी भी हो सकते हैं, इट डिपेंड्स अपन कि कौन सा प्लांट, अगर हायर प्लांट्स में है उसमें 20 हो सकते हैं, 40 हो सकते हैं या 40 से ज्यादा भी हो सकते हैं, हंड्रेड्स भी हो सकते हैं, और एल्गी में जैसे कि क्लाइमिडोमोनास है उसमें एक क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, राइट। सो नंबर इज ऑल्सो वेरियड। नाउ द अल्ट्रा स्ट्रक्चर, अब हम बाहर से जाएंगे क्लोरोप्लास्ट के अंदर, सबसे पहले मिलेगा आपको एनवलप इसका, जो इसकी कवरिंग है, मैंने पहले ही बताया दिस क्लोरोप्लास्ट इज कवर्ड बाय अ डबल मेम्ब्रेन, इसकी जो मेम्ब्रेन होते हैं वो डबल होती है, देखो दिस इज द आउटर मेम्ब्रेन एंड दिस इज द इनर मेम्ब्रेन, राइट, ठीक। तो सबसे पहले आउटर मेम्ब्रेन होगा इसमें, then there is a membrane present inside to this membrane that is called the inner membrane, उसी को हम कहते हैं डबल मेम्ब्रेन, ये आउटर मेम्ब्रेन है, दिस इज आउटर मेम्ब्रेन एंड दिस इज द
inner membrane. So it is bounded by double membrane, outer membrane and inner membrane, like the mitochondria. ठीक, इनके दरमियान जो स्पेस होती है इसको आप कहते हैं इंटर मेम्ब्रेन स्पेस. इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, राइट. सबसे पहले हम देखेंगे आउटर मेम्ब्रेन क्या है. लाइक द दैट ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया, ये जो आउटर मेम्ब्रेन होती है इट इज स्मूथ, इट्स नॉट हैविंग एनी फोल्ड एंड इट इज फ्रीली परमेबल. फ्रीली परमेबल मीन्स इट विल अलाउ ऑलमोस्ट एवरी मॉलिक्यूल टू कम इन एंड आउट ऑफ द सेल, स्मॉल मॉलिक्यूल्स. एंड हैविंग पोरिन, जो चैनल्स बनाते हैं वहां पर फॉर पैसेज ऑफ द मॉलिक्यूल. अब आप कहोगे कि सर कंपोजिशन क्या होगा इस मेम्ब्रेन का. मैंने पहले ही दिन कहा है बायो मेम्ब्रेन्स में जितनी भी मेम्ब्रेन सेल में है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की मेम्ब्रेन है, वो माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियस की मेम्ब्रेन है, क्लोरोप्लास्ट की मेम्ब्रेन है, किसी भी ऑर्गेनेल की मेम्ब्रेन है, उसका स्ट्रक्चर सेम होगा एज दैट ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. जो किसने एक्सप्लेन किया था, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल ने जो एक्सप्लेन किया था, उसने बताया था यहाँ पर बाइलेयर ऑफ लाइपिड्स होगा, इस तरह से फॉस्फोलाइपिड्स होंगे इसमें, बाइलेयर ऑफ लाइपिड्स, ये फॉर एग्जाम्पल ये बाइलेयर ऑफ लाइपिड्स बन गए, यहाँ पर कुछ प्रोटीन्स अटैच होंगे, कुछ एम्बेड होंगे इसमें प्रोटीन्स, ये स्ट्रक्चर, दैट मीन्स लाइपिड्स, प्रोटीन्स, कोलेस्ट्रॉल, ग्लाइकोलाइपिड्स, ये सारे प्रेजेंट होंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन में और बाकी जितनी भी मेम्ब्रेन्स है सेल में, उन सब का स्ट्रक्चर विल बी एक्सप्लेन्ड बाय फ्लूइड मोज़ेक मॉडल. इसलिए मैं यहाँ पर स्ट्रक्चर इसका पढ़ा नहीं रहा हूँ क्योंकि हमने ये पढ़ लिया है प्लाज्मा मेम्ब्रेन में. नेक्स्ट इज द इनर मेम्ब्रेन. लेट अस सी कि इनर मेम्ब्रेन कैसी होती है. इनर मेम्ब्रेन इसकी सिलेक्टिवली परमेबल और सेमी परमेबल होती है. दैट मीन्स इट विल नॉट अलाउ एवरी मॉलिक्यूल टू कम इन एंड आउट, उसी को अलाउ करेगा जिसकी जरूरत है, या जो क्रॉस कर सकता है इसको. ठीक है, इसमें आपको बहुत सारी प्रोटीन्स मिलेंगी आपको, विच विल एक्ट एज परमिएसिस. परमिएसिस का काम होता है दे एक्ट एज कैरियर्स. ठीक है, दे कैरी द मॉलिक्यूल फ्रॉम वन साइड ऑफ द सेल टू द अनदर साइड, वन साइड ऑफ द ऑर्गेनेल टू द अनदर साइड फॉर पैसेज ऑफ द मॉलिक्यूल्स. ठीक है, ये जो इनर मेम्ब्रेन है इट इज ऑल्सो ग्रेटली फोल्डेड लाइक दैट ऑफ द माइटोकॉन्ड्रियल इनर मेम्ब्रेन. वहां पर मैंने बताया था जो ये माइटोकॉन्ड्रिया का आउटर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन इसमें इस तरह से होता है, इसमें डिफरेंट फोल्ड्स होते हैं जिसको हमने कहा था क्रिस्टी, राइट. लेकिन यहां पर भी फोल्ड्स होते हैं, लेकिन फोल्ड्स वो गिर के फिर साइटोप्लाज्म में आ जाते हैं, इस ऑर्गेनेल के इनर जो मैट्रिक्स है उसमें आ जाते हैं एंड बिकम फ्री देयर. ठीक है, एंड इन द मैच्योर क्लोरोप्लास्ट्स लाइ एज लैमेली. ठीक है, वो इस तरह से फिर रह जाते हैं इसी जो फ्लूइड भरा हुआ है इसके अंदर, जिसको मैट्रिक्स है स्ट्रोमा कहते हैं, उसमें वो रह जाते हैं फिर, राइट. नेक्स्ट इज द मैट्रिक्स आर द स्ट्रोमा जिसको ऑफ कहते हैं. ठीक, अब मैं यहां पर एक डायग्राम बना लेता. फॉर एग्जांपल ये एक टब है. ठीक है, ये टब की जो आउटर कवरिंग है ये आप मान लो ये है एनवलप ऑफ, ये है एनवलप ऑफ क्लोरोप्लास्ट. अब टब में पानी डाल दो, इस टब में हम पानी डालेंगे. ठीक, ये जो पानी है यहां पर, ये वाटर फॉर एग्जांपल डाल, ये बन गया यहां पर मैट्रिक्स, या जिसको ऑफ कहते हैं स्ट्रोमा, राइट. टब है आउटर कवरिंग और टब में आपने जो पानी डाला वो बन गया मैट्रिक्स और स्ट्रोमा, राइट. अब इस स्ट्रोमा की कंपोजिशन क्या होती है. इट इज कलरलेस, ग्रेन्युलर, कोलाइडल ग्राउंड सबस्टेंस फिल्ड इनसाइड द क्लोरोप्लास्ट. वाटरी फ्लूडी मटेरियल जो होगा इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर, इनर मेम्ब्रेन के अंदर, उसको हम कहेंगे मैट्रिक्स या कहेंगे स्ट्रोमा. इसमें वो सारी मशीनरी, वो सारे एंजाइम्स होते हैं जो फोटोसिंथेसिस में काम आ जाते हैं. सबसे पहले इसमें प्रोटीन्स एंड लाइपिड्स होंगे. इसकी अपनी राइबोसोम्स होती है जो 70S टाइप होती है, जैसे आपने माइटोकॉन्ड्रिया में भी देख लिया था 70S होती है, 80S यहां पर नहीं होते. ठीक, इसमें अपना डीएनए होता है जो सर्कुलर होता है बट डबल स्ट्रैंडेड होता है, जो इस तरह से इसमें अपना डीएनए होगा सर्कुलर बट डबल स्ट्रैंडेड लाइक दैट ऑफ द बैक्टीरिया. ठीक है, इसमें अपने सारे आरएनए होंगे, राइबोसोमल आरएनए, टीआरएनए, ट्रांसफर आरएनए, मैसेंजर आरएनए, यही किसमें काम करते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस जब हो जाएगी तब ये आरएनए काम आ जाते हैं. एंजाइम जितने भी काम आएंगे फोटोसिंथेसिस वो यहाँ पर प्रेजेंट होंगे. मेटल आयन्स, आयरन, मैग्नीज, मैग्नीशियम, ये सारे प्रेजेंट होंगे इसमें. और दिस स्ट्रोमा इज द साइट ऑफ डार्क रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस. जो डार्क रिएक्शन होती है जहां पर
फाइनली क्या बनाया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर मिला के इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट C6H12O6 ये ग्लूकोज बनाया जाता है, ठीक है, जहां पर रिड्यूस किया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड को। और ये रिएक्शन फाइनली कहां पर होती है, स्ट्रोमा ऑफ द क्लोरोप्लास्ट, राइट। ये हम डायरेक्ट रिएक्शन पढ़ेंगे फोटोसिंथेसिस के मैकेनिज्म में। सेकेंड, अब इस जो मैंने टब बताया था, ये मैंने टब टब में हमने पानी भर दिया, पानी को हमने कहा स्ट्रोमा। अब इसमें थोड़े से इस तरह से पत्थर डाल दीजिए, ये जो पत्थर है सेपरेटेड आपने डाला इसमें, इनको आप कहेंगे थाइलाकॉइड्स, थाइलाकॉइड्स, ठीक है। दैट मीन्स एम्बेडेड इन द स्ट्रोमा आर प्रेजेंट क्लोज्ड फ्लैटनर लैमेली कॉल्ड द थाइलाकॉइड्स। ये आप यहां पर देख सकते हो, ये वाला देख लो, ये है थैलाकॉइड, यहाँ पर ये लैमेली लाइक स्ट्रक्चर, इसको आप कहेंगे थैलाकॉइड। ये किस में प्रेजेंट होगा, स्ट्रोमा में प्रेजेंट होगा, ठीक है। इन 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 थैलाकॉइड्स के अंदर भी अपनी जो स्पेस होती है, इसको आप कहते हैं इंट्रा थैलाकॉइडल स्पेस, या आप कह सकते हो सिंपली थैलाकॉइड ल्यूमेन, ठीक है। जो इनके अंदर नैरो स्पेस होती है, दैट इज बाउंडेड बाय यूनिट मेम्ब्रेन, राइट। उसके बाद हम देखेंगे कि क्या है। अब ये थैलाकॉइड्स सिर्फ इस तरह से नहीं होता है एक एक, ये बहुत सारे थैलाकॉइड्स एक साथ आके एक पायल बना लेते हैं। जैसे आप जो कॉइन्स होते हैं उनको एक दूसरे के ऊपर रखो, वो एक इस तरह से पायल और स्टेक बन जाएगा, ठीक। इस स्टेक ऑफ थैलाकॉइड्स को हम कहते हैं ग्राना, ठीक है। इस स्टेक ऑफ थैलाकॉइड्स को हम कहते हैं ग्राना। इस यहां पर आप देख सकते हो इस डायग्राम में, दिस होल स्ट्रक्चर इज कॉल्ड ग्राना। दिस इज वन ग्राना, दिस इज सेकंड ग्राना, दिस इज थर्ड ग्राना, दिस इज फोर्थ ग्राना, राइट। एक को हम कहेंगे थैलाकॉइड, जब बहुत सारे थैलाकॉइड्स आके पाइल अप हो जाएंगे, स्टेक बनाएंगे, उसको हम कहेंगे ग्राना, ठीक है। ये मैंने लाइन द फॉर्म ऑफ पाइल्स आर स्टेक्स ऑफ पाइल ऑफ थैलाकॉइड्स कॉल्ड द ग्राना। अब ये एक ग्राना दूसरे ग्राना से अटैच्ड होता है इस तरह से, यहां पर एक और ग्राना होगा, ठीक है। ये ग्राना आपस में अटैच्ड होते हैं बाय ए स्ट्रोमा लैमेली, जिसको आप कहते हैं स्ट्रोमल लैमेली, लैमेली, या इसको आप कहते हैं फ्रेट चैनल्स भी, फ्रेट चैनल। यहां पर आप देख सकते हो, दिस इज द स्ट्रोमा लैमेली आर फ्रेट चैनल, ये स्ट्रोमा लैमेली आर फ्रेट चैनल है, राइट। दैट मींस जो एडजेसेंट ग्राना है, दे आर इंटरकनेक्टेड बाय चैनल्स कॉल्ड फ्रेट चैनल्स आर स्ट्रोमा लैमेली, ठीक है। जो ये थैलाकॉइड का ये मेम्ब्रेन जो होता है, थैलाकॉइड मेम्ब्रेन, इसी में लगा रहता है पिगमेंट्स, पिगमेंट्स इसी में लगे रहते हैं, ठीक। और जो पिगमेंट्स लगे रहते हैं प्लांट्स में, यहां पर वो है क्लोरोफिल ए, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, एंड क्लोरोफिल बी प्लस कैरोटेनाइड्स, जेंथोफिल्स, ये सारे यहां पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक। तो प्लांट्स में कौन कौन सा क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल बी, राइट। अब मैंने आपको कहा कि प्रोटिस्टस में भी होता है, प्रोटिस्टस में भी क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं, वहां पर कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट होता है, वहां पर होता है क्लोरोफिल ए एंड सी, ठीक है। डाइनोफ्लैजेलेट्स एंड जो क्या नाम डायटम्स होंगे, उसमें आपको मिलेगा क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल सी, ये मिलेगा आपको सिर्फ किसमें, डाइनोफ्लैजेलेट्स एंड डायटम्स में, ठीक। फिर रह गया इग्लूना, इग्लूना में प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल ए क्लोरोफिल बी, लाइक दैट ऑफ प्लांट्स, ठीक है। तो प्रोटिस्टिस में डाइनोफ्लैजेलेट्स और डायटम्स में क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल सी मिलेगा, ठीक। एंड जो इग्लूना है उसमें क्लोरोफिल बी एंड क्लोरोफिल ए एंड क्लोरोफिल बी, लाइक दैट ऑफ द प्लांट्स होगा, ठीक। बट दीज पिगमेंट्स आर नॉट प्रेजेंट, मतलब इंडिविजुअली, दे फॉर्म सिस्टम्स देयर, उनको हम कहते हैं फोटो सिस्टम्स। दो सिस्टम्स बनते हैं, फोटो सिस्टम फर्स्ट, फोटो सिस्टम सेकेंड, जो हम फोटोसिंथेसिस में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अब पिगमेंट सिस्टम कहां पर लगा है, थैलाकॉइड मेम्ब्रेन में, इसीलिए लाइट रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस कहां पर होगी, थैलाकॉइड्स में, क्योंकि एब्जॉर्बिशन ये पिगमेंट सिस्टम यही पर है, एब्जॉर्बिशन विल टेक प्लेस हेयर, दैट इज व्हाई लाइट रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस विल टेक प्लेस इन द थैलाकॉइड्स, द डार्क रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस टेक्स प्लेस इन द स्ट्रोमा ऑफ द क्लोरोप्लास्ट्स। आई होप कि यहां पर आता आपको समझ में आ गया।
Now the finally the functions of the chloroplasts. The functions आपको सबसे पहला पता है function. They perform photosynthesis. That means they trap sunlight, transform it into chemical energy of glucose, formed from glucose and water. Carbon dioxide and water. Second, ये provide करते हैं हमें oxygen. कि जो byproduct photosynthesis में निकलता है, that is called oxygen, which is used by animals, right? कार्बन डाइऑक्साइड ये फिक्स करते एब्जॉर्ब करते हैं एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड तो जब ये एब्जॉर्ब करते हैं दे विल हेल्प इन मेंटेनिंग द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड लेवल इन द एटमॉस्फेयर राइट अगर हम प्लांट्स को काटेंगे कार्बन डाइऑक्साइड लेवल अपने आप ज्यादा हो जाएगा तो ग्लोबल वार्मिंग हो सकता है ठीक है जैसा हो रहा है आजकल तो क्लोरोप्लास्ट्स चेंज इनटू क्रोमोप्लास्ट्स मैंने पहले ही कहा तो जो ग्रीन चिली होता है बाद में वो रेड बन जाता है क्योंकि जो क्लोरोप्लास्ट चेंज हो जाता है वो हो जाता है क्रोमोप्लास्ट्स में रेड क्रोमोप्लास्ट्स में ठीक है उसकी वजह से क्या हो जाता है इन फ्लावर्स एंड फ्रूट्स उसकी वजह से वो अट्रैक्टिव बन जाते हैं ठीक है या पॉलिनेशन भी उसकी वजह से फिर जब होती है जब अट्रैक्टिव बन जाता है फ्लावर तभी उस पर पॉलिनेटर आएगा ठीक है इस पे बहुत सारे ऑर्गेनिक एसिड्स भी बनते हैं जैसे कि अमीनो एसिड्स है फैटी एसिड्स वो भी बहुत सारे बनते हैं यहाँ पर क्लोरोप्लास्ट में और ये सारे जिस एनिमल वर्ल्ड को फूड प्रोवाइड करते हैं देयर इज नो डाउट अबाउट दिस एंड दे आल्सो प्रोवाइड ग्रीनरी टू द अर्थ ग्रीन हमारी अर्थ है क्यों बिकॉज ऑफ द प्लांट्स क्योंकि उनके पास क्लोरोफिल पिगमेंट है जिसकी वजह से वो ग्रीनरी एक गुड लुक प्रोवाइड करते हैं अर्थ को राइट सो दिस वॉज द टोटल डिटेल्ड स्ट्रक्चर ऑफ द क्लोरोप्लास्ट्स आई होप कि इस लेक्चर में हमने जितना भी पढ़ा आपको समझ में आया होगा इफ यू हैव एनी कन्फ्यूजन प्लीज राइट इन द कमेंट और आप ये भी लिखिए कि आपको कहाँ पर कन्फ्यूजन है इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट द नोटिफिकेशन व्हेन आई विल अपलोड नेक्स्ट वीडियो राइट लाइक एंड शेयर द चैनल विद योर लाउड वंस ऑल्सो एंड इफ यू वॉन्ट द PDF ऑफ दिस lecture you can send me a mail or you can drop a message on my WhatsApp because I have given a WhatsApp number in the beginning of the lecture front page to us pe message dal ke main aapko us pe send kar sakta hu right so see you in the next lecture bye